अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, किचन विद ज़हरा.com के साथ एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम आपको बनाना सिखा रहे हैं देसी चूज़े को तवे पर या पैन में रोस्ट करना। चूज़ा बिल्कुल छोटे साइज़ का लें। जितना छोटे साइज़ का चूज़ा होगा उतना ही ज़्यादा लजीज रोस्ट बनेगा। इसको रोस्ट करने के लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए, आइए उनकी तरफ चलते हैं। इसके मसाले के लिए हमें 1 टीस्पून काली मिर्च चाहिए, 1 टीस्पून हल्दी चाहिए, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून ही टिक्का मसाला पाउडर। इन सब चीज़ों को मिक्स करके हम चिकन के ऊपर छोटे छोटे कट लगाकर इस मसाले को इसके ऊपर लगाकर रख देंगे। कट हमने कुछ इस तरह से लगाने हैं। चूज़ा लेकर उसके ऊपर छोटे छोटे ऐसे कट लगाएं, हल्के हाथ से, बहुत ज़्यादा डीप भी नहीं लगाने, हल्के हल्के ऐसे कट लगाएं। इसी तरह लेग्स वाले हिस्से पर भी छोटे छोटे कट लगाएं दोनों तरफ। दूसरा चूज़ा लेके हम उस पर भी ऐसे ही कट लगा लेते हैं। अगर आप देसी पसंद नहीं करते तो ब्रॉयलर पर भी ऐसे ही ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप देसी चूज़ा लें तो वो ज़्यादा बेहतर है हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये देखिए, हमने दोनों चूज़ों पर कट लगा लिए हैं। अब हम इसके ऊपर मसाला लगाकर इसको 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेट के लिए रख देंगे। हाथ में लेकर के मसाले को इसके ऊपर अच्छी तरह से इस तरह से मसलें कि मसाला अंदर तक रच बस जाए। अंदर तक मसाले को अच्छी तरह से लगाएं ताकि वो इसमें अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। ये देखिए, हमने दोनों चूज़ों पर अच्छी तरह से मसाले को रब कर लिया है। अब हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देते हैं मैरिनेशन के लिए। 15 से 20 मिनट के बाद हम इनको रोस्ट होने के लिए पैन में या तवे पर रख देंगे। व्यूअर्स, 20 मिनट हो चुके हैं, हमारा चिकन मैरिनेट हो चुका है। अब हम धीमी आंच पर ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करेंगे एक पैन में और उसमें चिकन को ऐड करके रोस्ट करें। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। आंच धीमी रखनी है, तेज़ नहीं रखनी। अब हम इसमें चिकन ऐड करने जा रहे हैं।
चिकन का एक पीस लेकर उसको इस तरह से गरम ऑयल में रोस्ट करने के लिए रख दें। इसी तरह से दूसरा पीस उठाएं और दूसरे साइड पे उसको भी ऑयल में डिप कर दें। आंच मीडियम रखें ताकि ऑयल जलने ना पाए। चिकन को थोड़ी देर के लिए ऊपर से कवर कर दें लीड के साथ। दस मिनट के लिए हम इसको एक साइड से उसी तरह कवर करके पकाएंगे, फिर दोबारा हम इसे फ्लिप करके दूसरी तरफ से रोस्ट करेंगे। नाज़रीन, ये देखिए हमारा चिकन रोस्ट हो रहा है। देसी चिकन है, इसको कुक होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अब हम इसको दूसरी साइड से भी पलट लेते हैं और एक बार फिर हम इसको ढककर रख देते हैं। ख्याल रहे कि दोनों साइड अच्छी तरह से कुक होनी चाहिए और इसका कच्चापन खत्म होना चाहिए। एक बार फिर हम इसको ढक देते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा चिकन ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसको थोड़ी ही देर में डिश आउट करने वाले हैं। ये देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर इस पे आ चुका है और दोनों साइड से चिकन बड़ी अच्छी तरह से पक चुका है। ये देखिए, ये देखिए जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कितना अच्छा कलर इस पे आया है। ये देखिए, नाज़रीन हमारा चिकन रेडी हो चुका है। अब हमने इसे डिश आउट कर लिया है। बहुत ही मज़ेदार लजीज रेसिपी तैयार हुई है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। जिसको हमारी वीडियो पसंद आए वो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। kitchenwithzahra.com के साथ इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान। Subscribe to the channel and turn on the notification bell so you never miss an update.